And then this is the one. This is a bagel burger. Good morning, people. I hope you are having an amazing day. This is Sushant and you are welcome back to my channel, The Munchy Guy. So it's Friday today and I'm craving for something, a heavy breakfast, as an English breakfast, as you saw the thumbnail. So I am headed to Malad in search of some amazing breakfast. To the location. In search of the breakfast, I just found out a place called as Salmon Bagel Cafe, which is located right at the mid Chowki signal. You can see the buzzing traffic over here. It never stops. And here, right here, it's the Salmon Bagel Cafe. Let us move inside and I'll show you the interior. Like, it's so amazing. The Salmon Bagel Cafe. You can see the logo over here. This is the place. It is located in Mid Chowki. It's almost 11:30 बज चुके हैं and अभी तक कुछ खाया नहीं है, तो फिर ऐसा मन कर रहा है कुछ ऐसा पेट भर के, मन भर के खाया जाए. तो फिर यहाँ पे मैंने अभी Zomato पे देखा था कि यहाँ पे इंग्लिश ब्रेकफास्ट ये लोग प्रोवाइड करते हैं, वो भी नॉन वेज एज वेल एज वेज. सी, हियर दे हैव द ऑल डे नॉन वेज ब्रेकफास्ट मेन्यू. And right here they have the all day meal. You can come any time of the day. It is open from morning 8 o'clock to midnight. आप कभी भी आओ, सुबह के 8 बजे से लेके रात के 12 बजे तक यहाँ पे ये मेन्यू सर्व होगा. लाइक कुछ भी मंगाइए इसमें से. तो ये बेगल ऐसा चीज़ है जो मैं पहली बार ट्राई कर रहा हूँ. सो लेट इस बिगिन. मैंने पहले सोचा था कि ब्रेकफेस्ट मील ट्राई करूँगा, लाइक ब्रेकफास्ट मील एज वेल एज ऑल डे मील, दोनों का सेम रेट्स है. बट यू कैन सी यहाँ पे जो बेगल मिलेगा वो रहने वाला है स्प्रेड बेगल, उसके अंदर कोई फिलिंग नहीं आएगा. सो आई एम थिंकिंग टू गो विद द ऑल डे मील. Here my order is, and I have ordered the all day meal, which consists of some pasta, some wings. You can also choose sausages, and then यहाँ पे है कुछ veggies, ये steamed and fried, butter fried veggies. फिर आता है sunny side up eggs, दो eggs आते हैं, and also a bagel. This is the chicken pizza bagel. And one cappuccino coffee or any choice of your coffee, as well as any choice of your bagel. So I'm starting off with the pasta, because इतना time रुकने की वजह से ये maybe ये soft हो गया या soggy हो जाए. मैं नहीं चाहता कि कुछ soggy pasta खाया जाए. So let us begin. Cheers. Oh yeah, अभी भी गर्म है. मैं 5 या 10 मिनट हो गया shoot कर रहा था, लगता है मैंने expect किया था कि ये ठंडा हो गया रहेगा. So cheers. Wow, the taste of the pasta is perfect for Indian palate. ये जो pasta है उसके अंदर जो tomato का flavor है with the spiciness, the chili flakes, black pepper, उसका taste आ रहा है. बस cheese की कमी है. If it was loaded with cheese, it would have been much better. But then talking about the flavor of the pasta, it's perfectly al dente. So you don't need to worry about anything in the pasta. So let us finish this one. It is perfect to taste or else get the flavor of the pasta.
it's amazing, the red sauce pasta. I would recommend you come and try only the red sauce pasta. You won't regret it. I can see here they have some French beans, I guess, and then some broccoli, some carrots, as well as cauliflower, which is similar to the broccoli over here. These are fresh veggies which are initially steamed, and later on these are fried in butter, I guess, as well as I can see some chili flakes as well as oregano. I'll be honest, मैंने लाइफ में कभी कॉलीफ्लावर की सब्ज़ी घर पे खाई नहीं है, एंड अभी यहाँ पे आके ये जो कॉलीफ्लावर है ये देखना, ये सब स्टीम किया है, उसके बाद हर्ब्स एंड चिली फ्लेक्स, ये दोनों ही चीज़, ये दो ही चीज़ों में उसे सौते किया गया है, बट देन जो टेस्ट है वो बहुत ड्रास्टिकली चेंज हो गया है, बहुत बढ़िया है यार। ऐसा घर पे क्यों नहीं बनता है ऐसा समझ में नहीं आ रहा। So let's go with the broccoli. Not a big fan of the broccoli, but घर पे खाता हूँ तभी अच्छा लगता है। French beans and some carrots. All these veggies, ये सारे के सारे ऐसा soft है, उसकी वजह से जो ऐसा बोलते हैं ना उसका फ्लेवर जो है वो काफ़ी माइल्ड हो गया है, एंड देन जो उसके ऊपर चिली फ्लेक्स है वो काफ़ी स्पाइसी है, तो वो अच्छा कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं एक दूसरे को। तो अभी जाते हैं विंग्स पे, ये हल्के से ठंडे हो गए। यहाँ पे मैंने बोला आपको कि आई हैड अ ऑप्शन बिटवीन विंग्स एंड सॉसेजेस, दीज आर द विंग्स ओवर हियर। आई कैन सी ब्लैक पेपर एज वेल एज जस्ट चार ग्रेट, दिस द स्किन इट्स वेरी क्रिस्पी। सो लेट अस बिगिन। For me, the chicken wings, the ones I have cut, these are like either fried or either baked ones, but with the barbecue sauce. ये कुछ तो नया है, इसमें सिर्फ बटर एंड ब्लैक पेपर डाला है, एंड ये रोस्ट की है, तो फिर उसकी वजह से कैसा एक ऐसा अर्दी फ्लेवर आ रहा है, ओवन का जो अर्दी फ्लेवर रहता है वैसा आ रहा है, उसकी वजह से वो काफ़ी मेलो फ्लेवर है एंड स्पाइसी है। द वेजीज द विंग्स, ये स्पाइसी है और ये भी ज़रा स्पाइसी है, ऐसा मॉर्निंग ब्रेकफास्ट के लिए मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, दिस कुड बी योर ब्रंच और समथिंग लाइक दैट। नाउ लेट्स मूव ऑन टू द बेगल। चीयर्स। द टेंडर चिकन इनसाइड, द चिकन ब्रेस्ट, इट इज कोटेड विद ब्लैक पेपर एंड ग्रिल्ड ओवर द टॉप, विच टेस्ट लाइक माइंड ब्लोइंग। The charness, or you can say the greasiness from the griddle they have been using, as well as the cheese and the Thousand Island sauce. ये जो है ना ऐसा तीनों मिल के जो कंबाइन होता है ना वो क्या ही फ्लेवर दे रहा है, ऐसा रोस्टेड एज वेल एज दो चीज़ी है ना, चीज़ीनेस अभी भी मैं मुँह में ऐसा फील कर सकता हूँ, जिसकी वजह से काफ़ी ऐसा बोलते हैं ना रिच फ्लेवर आ रहा है ऐसा बोल सकते हैं। ये ना दो लोगों के लिए परफेक्ट मील है, आप दो लोग आओ ये पूरा मील करो और आपका पेट भर जाएगा। ये देखना जैसे चिकन के बड़े बड़े पीसेस ऐसा लिटरली बाहर आ रहे हैं। एंड टॉकिंग अबाउट द बेगल, मैंने बेगल जो पहले खाया था वो एक लोकल बेकरी से था, उसकी वजह से वो इतना कुछ ऑथेंटिक नहीं लगा, इट वॉज जस्ट अ बन बेक्ड इन अ बेगल शेप, बट देन ये जो बेगल है दिस इज़ परफेक्टली कुक। बेगल को है ना पहले एक ऐसा रिंग शेप में बनाते हैं, एंड देन उसे बॉइलिंग वाटर में डालते हैं पॉपी सीड्स के साथ, बट यहाँ पे पॉपी सीड्स को उन्होंने स्विच किया है सेसमी सीड्स के साथ, एंड देन उसे बेक किया जाता है, जिसकी वजह से बाहर का जो कवरिंग रहता है ना वो हार्ड हो जाता है एंड अंदर से वो सॉफ्ट रहता है। तो ये जो बन का हार्डनेस है बाहर वो अभी भी है, एंड देन जो अंदर है अंदर से वो सॉफ्ट एंड गोई है, ये जो चिकन है वो बहुत अच्छा कॉम्प्लीमेंट कर रहा है। दैट बेगल, दैट वॉज मेस्मराइजिंग, पर जो मैस होता है खाने के बाद वो काफ़ी ज़्यादा होता है, वो खाने के लिए आपको ऐसा बर्गर रहता है ना वो कैसे एक ही पीस रहता है खाने के लिए, तो कैसा वो बाहर आता है तो फिर वो नीचे पुश होते जाते हैं, बट देन बेगल इट इज़ लाइक कट इन टू हाफ एंड ऑलरेडी इट इज़ अ सेमी सर्कल, सो इट
it becomes difficult to hold in one hand and eat it in one bite. So I would recommend you come and try the spread bagels. You get the bacon and cheese one, you get the vegetarian spinach and corn, and many more varieties which you can try. Now I'll begin with the sunny side up eggs. These are the ones which were gooey when they were placed over here. But then I'm thinking to add some pasta with it, because pasta ka jo spicy flavor hai and then egg ka jo blandness hai wo aisa balance karne ke liye bahut acha jayega, as well as the veggies bhi acha jayega uske sath. So try karte hain. ये सब परफेक्टली गूई है. ये अगर बेगल के अंदर रहता ना, ये पक्का ड्रिप करना चालू कर देता. इसके साथ एक पास्ता, एक ब्रोकली, एज वेल एज द एग. ये इसलिए क्योंकि पास्ता का जो फ्लेवर है वो स्पाइसी है, एंड देन ब्रोकली भी थोड़ा स्पाइसी है, बट देन एग जो है ये माइल्ड अप कर देगा पूरा. लेट इज बिगिन. This was a good idea. I would recommend you come and try this one, as the egg, it's runny and creamy. The veggie, the broccoli, वो काफ़ी soft था, and as well as the pasta, तो वो भी soft था. तो फिर ये तीनों कैसे ऐसा गूई थे, तो इसका जो flavors है वो काफ़ी अच्छे से mix-up होता है, and काफ़ी अच्छा flavor दे रहा था. खास करके पास्ता, पास्ता का जो रेड सॉस है एंड एग का जो गुईनेस है, वो दोनों जो कॉम्प्लीमेंट करते हैं वो बहुत बढ़िया है. एंड फाइनली डाउन द लाइन वी हैव अ कॉफ़ी ओवर हियर. विच इज़ द कैपेचिनो. आई सेलेक्ट द कैपेचिनो. यहाँ पे आप लाते एज वेल ए फ्रैपचिनो, जो आपको पसंद हो, कोल्ड, आइस, आप चूज़ कर सकते हो. मैंने ऑर्डर किया था मील ऑफ द डे, जिसमें मुझे बेगल एंड जो भी चीज़ें आपने यहाँ पे देखी वो थी, जस्ट फॉर ₹499. एंड दिस प्लेस हैज़ एन अमेजिंग एम्बियंस. यू कैन चेक द कैफे इज फुल, ऑलमोस्ट फुल विद द पीपल वर्किंग, चिट चैटिंग, सम ग्रुप्स ओवर हियर हु आर एंजॉयिंग देयर मील, एज वेल एज सम ड्रिंक्स. यू ऑल्सो हैव अ बार मेन्यू ओवर हियर. यू कैन हैंग आउट ओवर हियर, चिल, हैव सम कॉफी, हैव सम ड्रिंक्स एंड स्पेंड अ क्वालिटी टाइम. And by any means, you like this video and you would ever like to visit this place in future, don't forget to hit the like button. And if you are new to the channel, please do subscribe, and it will help me to make more such videos and explore many more places. So until then, keep eating, keep enjoying. See the chicken tongue.